अरे डॉक्टर साहब रुको। डॉक्टर साहब आपसे एक सलाह लेनी थी। वो क्या है ना, मैं अक्सर जुकाम की वजह से बीमार रहता हूँ। चाय के साथ ना हिंगोली खा लेना। देखो पब्लिक, अगर ऐसे आपको डॉक्टर मिलते हैं, आपको कुछ नहीं करना है, उनके मुंह पे सड़ा जूता मारना है और बेहोशी की हालत में वो गिर जाएंगे। सलाह मांगते हैं सब। अब बताओ, अगर मैं फ्री में सलाह देने लगा तो मेरी क्लिनिक पे कौन आएगा? पहली बात तो ये भाई, तुम फ्री में ज्ञान क्यों देते हो और ज्ञान देना भी क्यों चाहते हो? तुम डॉक्टर हो, सीधा सवाब पे लो, कुछ भी जो आता है मुंह में। मुझे बवासीर है। पटी लकड़ी लेनी शुरू कर दो, ठीक हो जाओगे। ठीक है डॉक्टर साले तू भाई, जिस तरह से ये मेडिसिन दे रहा है उस तरह से भाई इसको जरूरत है, इससे दवाई की जो कह रहा है, हींग की गोली, आग का पत्ता, यही ले ले, मजा